ये एम्पलीफायर है 4440 आईसी लगा हुआ है 2 ठो, ठीक है। तो इसमें क्या हो रहा था कि ये हीट हो रहा था पूरा और साउंड नहीं था, ठीक है। तो इसमें क्या था, इसमें 1-2 वोल्टेज अधिक बता रहा था और इसमें कम बता रहा है, ठीक है। तो अधिक हीट होता है, मैंने एक आईसी इसको चेंज कर दिया, ठीक है। और इसका सप्लाई पिन इतना आना चाहिए, ठीक है। ये जो दिख रहा है ना 4440 का, यही इसका सप्लाई पिन है, ठीक है। तो इतना नहीं आ रहा था तो मैंने एक ऐसे चेंज कर दिया, तो एक में साउंड सही हो गया, ठीक है। तो आपको साउंड सुना रहा है और एक में कम है पूरा, तो उसको भी हम चेंज करेंगे। पहले इसमें देख लीजिए, ये देख सकते हैं ब्लूटूथ मोड पे चल गया। ये स्पीकर इसमें लगा हुआ है, ठीक है, यहाँ पर कनेक्टेड है। तो यही चैनल आपका सही है जिसमें ब्लूटूथ मोड बोल रहा है, ठीक है। देखिएगा तो ये ठीक है। और देख सकते हैं ये बज रहा है साउंड, वॉल्यूम में खरखराहट है, तो चेंज करने से ठीक हो जाएगा वॉल्यूम में खरखराहट, ठीक है। तो यही इसका साउंड है, तो इसको अब चेंज करते हैं, इसमें नहीं है। एक बार आपको सुना देते हैं, इसमें साउंड नहीं है, ठीक है। हल्का खरखराहट है लेकिन इसमें साउंड नहीं है, ठीक है। देख सकते हैं कोई साउंड नहीं है इसका वॉल्यूम में, ठीक है। तो हम इसको चेंज करते हैं, ठीक है। देख रहे हैं चल भी रहा है ब्लूटूथ, ठीक है, इसका मैजिक चल रहा है लेकिन ये साउंड नहीं है इसमें, तो इसको चेंज करते हैं। तो आईसी को निकालते हैं सबसे पहले, तो इसको हम डिसोल्डर वायर की मदद से निकालेंगे ताकि आईसी खराब ना हो, ठीक है। तो पिन को हल्का सा सीधा करना होगा क्योंकि इसमें टेढ़ा है हल्का सा, ठीक है। और ये क्लीन भी हो जा रहा है, ठीक है। 1-2 पिन में और है, बाकी बन सब तो सफ़ा हो गया, ठीक है। तो इसको हम ऐसे को खोलते हैं, तो मेरे पास आईसी है जो सही है और वो भी डेक में से निकाले हुए आईसी पुराना जो वीडियो डेक जाता था उसी में से निकाले हैं, 2 आईसी निकाले, ठीक है। देख सकते हैं ये कोई एक पिन इसमें से फंस रहा है, ठीक है। तो इसको हल्का सा, ठीक है, अब ये निकल चुका है, देख सकते हैं। देख लीजिए इसमें इसका नंबर लिखा हुआ है, नंबर इसका है लिखा हुआ CD 4440 CU लिखा हुआ, ठीक है, ठीक है। और मैंने दूसरा भी निकाला था, यहाँ पे देख सकते हैं यही आईसी था, ठीक है। और ये आईसी अभी जो निकाली ये आईसी और इधर में ये, ठीक है। तो दोनों सेम नंबर था 4440, ठीक है। तो इसका बदले हम ये लगाएंगे, ये ले 4440 लिखा हुआ, ठीक है, ये सही है। तो इसको हम लगाएंगे, तो हल्का इस पिन को साफ़ कर देते हैं ताकि आईसी जब इन हो तो कुछ इसमें फंसे नहीं, ठीक है। सही हो चुका है। तो ये देख सकते हैं ये पुराना जो था इसी को लगाएंगे, ठीक है। ये सही है, ये डेक में से निकालने हैं और ठीक है, हल्का
इसको टाइट भी कर देते हैं, ठीक है। तो इसमें दो एलबी फंसा दे रहे हैं और आपको ज़्यादा समय नहीं लगेगा, तो ये ठीक हो चुका है। यहाँ थोड़ा गाड़ियों का सोच रहा है, लेकिन क्या कीजिएगा, इसका वजह से वीडियो बनाने में दिक्कत हो रहा है, ठीक है। इसको हम सोल्डिंग करते हैं सबसे पहले और आपको ऑन करके दिखा रहे हैं, ठीक है। आपस में पिन को सटना नहीं चाहिए, ठीक है, नहीं तो ये ऐसे ही फिर ख़राब हो जाएगा। तो इसको सोल्डिंग करते समय ध्यान में रखिएगा। फिर भी आपको शक लगे तो आपस में एक बार शॉर्ट चेक कर लीजिए, ठीक है, शॉर्ट है कि नहीं, जैसे ऐसे करके साफ़ा कर लीजिए, ठीक है। अगर आपस में पिन शॉर्ट रहेगा तो आपको फंसेगा ज़रूर यहाँ पर और रोकेगा इस, ठीक है। तो अब इसमें करंट देते हैं और इसको अब चालू करके दिखा रहे हैं सही हुआ कि नहीं, ठीक है। ब्लूटूथ मोड, देखिए ये सही हो, साउंड बढ़ गया, ठीक है। तो इसी चैनल का खराबी था जो ये चेंज किए हैं, देख सकते हैं ये रेड और येलो का वायर जुड़ा हुआ है इसमें, ठीक है। तो इसी को हमने लगाया इस तरह से था, ठीक है। तो ये सही हो चुका है ये भी चैनल, यानी दोनों मेरा आईसी ख़राब था, ठीक है। तो एक साउंड हल्का सा आपको सुना दे रहे हैं, ये ठीक है। देख सकते हैं वॉल्यूम खरखराहट है, देखिए वॉल्यूम में खरखराहट है, इसको चेंज करना होगा, ठीक है। लेकिन ये मेरा दोनों चैनल सही हो गया, ठीक है, दोनों बज रहे, ठीक है, दोनों लेफ्ट राइट काम कर रहे हैं, ठीक है। तो इसमें एक साउंड था, इसमें भी आपको चेक करके दिखा दे रहे हैं, ठीक है। ये देख सकते हैं इसमें, तो ये दूसरा भी दिखा दे रहे हैं, यहाँ पर दूसरे लगा रहे हैं। सही है, ठीक है, देख सकते हैं इसका साउंड, ठीक है। तो मेरे दोनों चैनल बज रहे हैं, ठीक है।
अभी हीट भी नहीं हो रहा है, हल्का हीट है लेकिन हीट तो होगा ही। ठीक है, ये दोनों में साउंड है। ठीक है, ये प्लेट उल्टा टाइट हो गया, इसको इधर रहना चाहिए। ठीक है, तब इसे ही रिपेयरिंग कर सकते हैं। ठीक है, देख सकते हैं साउंड इसका। ठीक है।